बस कौन कहता है ये शब्द जिसका हक है इस शब्द पे। आखिर कितना दर्द सह सकता है एक इंसान का शरीर, क्या इसका कोई अंत नहीं। तो कैसे हैं आप लोग? आज हम किसके बारे में बात करने जा रहे हैं ये तो तुम लोगों को पहले ही पता चल गया होगा। नहीं मतलब 10 सेकंड की इंट्रो फालतू थोड़ी ना बनाई, ये पागल थोड़ी ना हूं मैं। खैर मुझे पता है मैं इस व्यक्ति पे सवा एक वीडियो पहले ही बना चुका हूं, लेकिन एक बार मेरी बात सुनो। मुझे लगा था ये एक छोटी सी मछली होगी जिसे थोड़ी देर पानी से बाहर निकालो, खत्म, हत्या, मर्डर। लेकिन असल में ये मछली बहुत बड़ी, मोटी और थुलथुल है। थुलथुल तो पक्का है। खैर इसकी ये वाली वीडियो जिसको मेरी आंखें नहीं देख पाई, उसका टाइटल है कटरीना कैट सॉन्ग बाय विनेश शर्मा। इस वीडियो के अंदर एक सवाल उठता है, कटरीना कैट किससे पटेगी भैया, किससे पटेगी? अब इस सवाल का जवाब हम पहले ही ढूंढ लेते हैं। क्या ये इससे पटेगी? मैं और करोड़ों हिंदुस्तानी उम्मीद करते हैं कि ना पटे, प्लीज नहीं। क्या कटरीना कैट तुमसे पटेगी? हो सकता है शायद। कल किसने देखा है? अब आ जाते हैं हमारे आखिरी उम्मीदवार पे। क्या कटरीना कैट मुझसे पटेगी? यार एक बार कटरीना को देखो, अब मुझे देखो। साफ साफ पता चल रहा है कि मैं उससे बहुत सुंदर हूं। साफ पता चल रहा है कि मैं उससे बहुत सुंदर हूं। ए भोसड़ू, मेरे बाप का पिछवाड़ा तेरे से ज्यादा सुंदर है और उस पे तो बाल भी है। अब जब तुम लोग ये वीडियो देखना शुरू करोगे तो तुम लोग एक अलग दुनिया में पहुंच जाओगे। उस दुनिया में ना दुख है, ना दर्द, ना ही कोई परेशानी। उस दुनिया का नाम है मौत। तो यार आओ शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं उसमें से 50 लोगों को जरूर गिटार बजाना आता होगा। यार मुझे नहीं लगता ऐसे कोई मॉडिफिकेशन होती है। साला जादू भी खुद छू के चला जाए ना गिटार, तब भी ऐसी आवाज नहीं निकलेगी। और अपनी गर्दन क्यों हिला रहा है? और ये देखो जब ये अपनी गर्दन को अंदर की तरफ लेता है ना, ये ऐसा लगता है इसने एक अनजान मेंढक को किडनैप करके अपने गले में रख लिया है। रो। सबसे पहले तो स्टूडियो के अंदर चश्मा, आए हाय मिक्का बनने की कोशिश। और अभी तो इसकी पर्सनैलिटी में सुधार आया है। अगर तुम लोग इसे परसों देखते ना तो ये स्विमिंग गॉगल्स पहन के स्कूटी पे गेड़िया मार रहा था। इसी चक्कर में तो एक बार 19 की मार्केट में पिटा भी है। इसको और बाकी 2-4 बच्चों को छोड़ के सबको ऐसा लग रहा है फोटो खींच रही है। अरे भाई घंटा हो गया फोटो नहीं खींच के दी, क्या कर रहा है? कितनी देर खड़ा रहना पड़ेगा, प्रेशर बन रहा है। पहली निगाह में ऐसा लगता है किसी का हैप्पी बर्थडे चल रहा है। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। लेकिन अगर तुम लोग गौर से देखोगे तो एक लाल रंग का दिल है जिसपे कैटरीना कैफ की फोटो चिपका रखी है और उसके साथ सब लोग ग्रुप फोटो ले रहे हैं। हाय हाय, इतने बुरे दिन हमारे कभी ना आए। तो मोर के जैसी है, ओफ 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 ओफ, कैटरीना कैट, यार ठीक है समझ में आता है तू गाना गा रहा, लेकिन बिलोटा बनने की क्या जरूरत है? ऐसे आधा सा फुदक के तू पीटर पार्कर पकड़ रहा है। बच्चे नाचे रहे, चल ठीक। ये पता नहीं क्या भावतोल कर रहा है और उसके पीछे खड़ा बंदा उस लाल दिल को झंडे की तरह हिला रहा है। चलती है तो बल खा के चलती है, जब वो हंसती है तो खिलखिला के हंसती है। नहीं कटरीना कैट छोड़, ऐसा कोई इंसान नहीं हंसता। अरे यार तुम लोग खुद सोचो, तुम इसके साथ खड़े हो और किसी ने जोक मारा और ये ऐसे हंस रहा है। किल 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 किल। हुस्न ज्यादा, आत्महत्या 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 आत्महत्या। इसके दिमाग में ये चीज कैसे आई होगी कि यार मैं पूरी फैकल्टी को बिठाऊंगा और उनके सामने नाचूंगा? ऐसी सोच के लिए बहुत ही आंडल दिमाग चाहिए। और तुम्हें क्या लग रहा है इन लोगों को मजा आ रहा है इसका नाच देखने में? नहीं, इनकी शक्ल देखो यार एक बार। ये हमें इशारा कर रहे हैं, इन्हें मदद की जरूरत है, इन्हें तड़पाया जा रहा है ये नाच दिखा के। अरे लाइट चली जा, इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा, लाइट चली जा। ये बदबू कहाँ से आ रही है? तब से प्रेशर बन रहा है, पहले फोटो खिंचवा दी फिर झंडा लहरवा दिया है, अब तो दे दे अब भोसड़ी का। शंकर कैटरीना मुझसे पट जाए, अल्लाह कैटरीना
मुझसे पट जाए जीजा। ओ रुक जा अबे ये तो लड़ाई करवाएगा। मतलब ये माइकल जैक्सन के तीसरे टट्टे जैसी थूत वाला प्राणी कटरीना कैट के पीछे इतना पागल है कि सारे धर्म के भगवानों से भीख मांग रहा है। अरे भाई इस वक्त तो तू ही पटा ले, तेरे को ज्यादा जरूरत है, तू ज्यादा दिन जी नहीं पाएगा उसके बिना। अब इस इंसान की कहानी इस वीडियो पे खत्म नहीं होती है, ये बंदा एक रियलिटी टीवी शो पे भी आ रखा है। मैं जानता हूँ तुम्हारा दिल दिमाग शरीर ये बात मानने से मना कर रहा है, लेकिन अपना हाथ अपने कंधों पे 2 बार मारो और कहो होता है, जिंदगी में ऐसा होता है। इस शो में ये बताता है इसने 1500 गाने लिखे हैं। मैडम मैंने 1500 गाने लिख रखे हैं। ये इसका मतलब 1500 लोगों की जान ले चुका है ये। और ये तो मैं छोटे मोटे शो की बात बता रहा हूँ, ये तो दुनिया के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पे भी आ चुका है, जो है इंडिया डिजिटल सुपरस्टार, और उसे होस्ट करता है अन्नू मलिक। और जहाँ अन्नू मलिक हो और वहाँ धर्मेश ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। हेलो, मेरा नाम धर्मेश है, आपने मेरा फेमस चूथा ड्राग तो सुना ही होगा। आज मैं एक और छुपा हुआ टैलेंट दिखाना चाहता है आपको। मैं सुर में ऑर्गेज़म कर सकता है। हाँ तो यार बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज से याद आया, आज मैंने अपना पेज चेक किया और मैं क्या देखता हूँ 3 लाख से ज्यादा लोगों ने सब्सक्राइब बटन पे अपना सर फोड़ रखा है, तो उसके लिए यार धन्यवाद। अब वीडियो का वो वक्त आता है जब मैं तुमसे लाइक और सब्सक्राइब की भीख मांगूंगा। तो यार अब अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो, एम करते हैं 55,000 लाइक्स के लिए। और अगर तुम लोग नए हो तो यार सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर रॉड मारो या फिर ऑर्गेज़म करो यार उसके साथ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब चलो यार मैं भी जा रहा हूँ, क्योंकि जरूरी थोड़ी ना हर बात तुम लोगों को बताऊं। बाय। मोहित, हाँ तू पटाएगा कैटरीना कैट, अबे राखी सावंत की औकात नहीं है तेरी। मेट्रो से दिल्ली में बाहर आई है मेट्रो ने सारी दिल्ली चमकाई है। बाबा